अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, ये हम आज आपको अपना व्लॉग दिखाते हैं पहली इफ्तारी का। तो ये देखें लड़के इफ्तारी बना रहे हैं, तो देखो इफ्तारी सही से बनाते हैं या नहीं, या बेड़ा गर्क कर रहे हैं। भैया ये देखें ये इफ्तारी बना रहे हैं, लेकिन इफ्तारी देखें कैसी बना रहे हैं कि जनाब बनानी नहीं आ रही इनको, बन जाएगा ना आहिस्ता। हाँ ये है कि चलो आज इनका जो है ना फर्स्ट डे है इफ्तारी में, तो इसलिए चलें कुछ नहीं, आहिस्ता आहिस्ता हो जाती है। सऊदी अरब में आपको पता है भाई जो सीख रहे हैं, हम तो 4 साल हो गए, 4 साल से सीख रहे हैं भैया। तो हमारे 2 लड़के तो जो हैं वो बाहर गए हैं असल में। ये हाँ, ये अगर किसी को पता है तो हमको बता दें कि ये समोसे कैसे बनाते हैं, कि ये वाले जो समोसे हैं ना ये हमको नहीं समझ आ रही कैसे बनाते हैं। तो अगर भाई किसी को पता है तो हमको बता दें लाजिम। तो इंशाल्लाह जो हमने ये व्लॉगिंग शुरू की है, तो इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे आहिस्ता आहिस्ता कि कैसे। अगर समोसे नहीं बन रहे तो मेरा भाई समोसे रहने दो, कुछ ज़रूरी नहीं है समोसे बनाने, टिक्कियाँ वगैरह बना देते हैं। तो जी अभी हम इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे इफ्तारी रेडी होने के बाद भी दिखाएंगे कि कैसे हमने आज पहली जो सऊदी अरेबिया में इफ्तारी की है। तो ओके जी, अब तक तो यही, लेकिन बताते हैं अभी। तो जी मेरे फ्रेंड्स दोस्त एसी वाले भाई हमारे जो एसी टेक्नीशियन हैं, एसी टेक्नीशियनों का आपको रूम दिखाते हैं। सऊदी अरेबिया में जो परदेसी लोग हैं बेचारे रूम में हम कैसे गुजारा करते हैं। तो ये देखें ये हमारा रूम है, तो ये मैं आपको बाहर का भी विज़िट करवाता हूँ, ठीक है। जैसे कि ये देखें आप, ये बाहर का भी होने वाली है, इफ्तारी का टाइम है। तो ये देखें मैं इसका, तो जैसा कि आपको बताया कि ये हम इफ्तारी बना रहे हैं, तो ये हमारी इफ्तारी रेडी हो रही है। तो ये दो रूम का हमारे पास अपार्टमेंट है रियाद शहर में, सऊदी अरेबिया में। तो ये जो पुराने रहते हैं उनको पता होगा क्या प्राइस है सऊदी अरेबिया में। अभी तो बहुत ज़्यादा रेट हो गए हैं, यानी कि इसका हम 3000 रियाल राउंड पे कर रहे हैं 2 रूम का। तो ये मिरर भी हमारा बहुत गंदा है, तो इसका हमने क्या क्लियर करवाना। तो ये देखें जी, बाकी सारी रेडी होने के बाद भी आपको दिखाते हैं इंशाल्लाह। जी नाजरीन तो दो जी हम ये तो काम में बहुत बिजी थे, हम तो फ्री थे, घर में थे, लेकिन ये 2 बंदे काम में बिजी थे। ये एक बंदा काम में तो नहीं ऐसे नहीं कहते यार, तो आज जो है ना हमारे जो हमारा हसबे तो ठीक है, पहली इफ्तारी में बना भाई हमने बना लिया। अभी कल से इंशाल्लाह प्रॉपर जो है ना हम इफ्तारी बनाया करेंगे, तो फिर इंशाल्लाह ये पहला और आखिरी ब्लॉग सही थी यार, तुमने कुछ दस दिन ठीक है। अपने नाज़रीन की कहना है ग्लास कर लो यार, आपने अपने ग्लास के करो, तुझे के बाद मेनू नहीं दिखा देना है बिना जी। ये अभी अल्हम्दुलिल्लाह दुआ कर रहे हैं, कहते हैं इफ्तारी करने से पहले कोई भी दुआ मांगी जाए अल्लाह ताला कबूल करता है। तो देखें अल्लाह ताला कबूल करे। और ये भाई जो है ना वो सोनी धरती में रिडीम करने पे लगे हुए हैं पॉइंट, इसको कोई और काम नहीं है भाई तुम भी दुआ कर लो, अल्लाह ताला शायद कबूल कर ले, वैसे ही तुम्हारे पॉइंट रिडीम हो जाए। अजान होगी, ओके जी।